हेलो गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकल स्टफ फॉर यू। मैं हूं चंदन। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कैपेसिटर के बारे में जानेंगे। आपने कई बार देखा होगा कि जैसे कि आप नया पंखा लेकर आते हो तो शुरू में वो बहुत तेज चलता है और धीरे धीरे उसकी स्पीड स्लो होती जाती है। और जब भी आप इलेक्ट्रिशियन को दिखाते हो तो मैक्सिमम टाइम यही बोला जाता है कि इसका कैपेसिटर वीक हो गया है। तो अगर आपने चेक करना हो कि कैपेसिटर वीक है या नहीं तो कैसे पता चलेगा, तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जहां पर 4 कैपेसिटर पड़े हुए हैं, अब हम इसे एक एक करके चेक करेंगे। हमें करना क्या है, हम कैपेसिटर को 230 वोल्ट की सप्लाई देंगे और जिससे कि वो कैपेसिटर चार्ज हो जाएगा। और उसके बाद इस कैपेसिटर को डिस्चार्ज करने के लिए हम दोनों तारों को शॉर्ट कर देंगे और वो डिस्चार्ज हो जाएगा। तो ये मैंने बोर्ड पे पहले ही 230 वोल्ट की सप्लाई दे रखी है। अब पहले हम इस कैपेसिटर को चेक करते हैं। तो आप देख सकते हो इस कैपेसिटर ने बहुत जोर से स्पार्क किया है। अब हम दूसरे कैपेसिटर को चेक करते हैं। तो आप देख सकते हो इस कैपेसिटर का स्पार्क इस कैपेसिटर से ज्यादा जोर से हुआ है। तो ये वाला कैपेसिटर वीक है एज कंपेयर टू दिस कैपेसिटर। अब हम इस कैपेसिटर को चेक करते हैं। इस वाले कैपेसिटर का स्पार्क इस वाले कैपेसिटर से भी कम है, तो ये कैपेसिटर इस कैपेसिटर से वीक है। अब हम ये लास्ट वाला कैपेसिटर, चौथे वाला, इसको चेक करते हैं। तो आप देख सकते हो ये कैपेसिटर बिल्कुल डेड हो चुका है क्योंकि इसमें से कोई भी स्पार्क नहीं हुआ है। तो दोस्तों, इसी प्रकार से हम किसी भी कैपेसिटर को चेक कर सकते हैं कि वो वीक है या नहीं। एक बार फिर से इस कैपेसिटर को चेक करके बता देते हैं। तो इसका स्पार्क सभी कैपेसिटरों से ज्यादा जोर से हो रहा है। तो ये वाला कैपेसिटर सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और बाकी कैपेसिटर इस कैपेसिटर के मुकाबले में वीक हैं। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू फ्रेंड्स।